Hello friends, a very cheerful good morning. I wish you are quite well at your home. Today, this story we are going to read, it's totally based on the proverb, a friend in need is friend indeed. मुसीबत में काम आने वाला दोस्त ही अच्छा दोस्त होता है. दयाल बेटा, अच्छे दोस्त बनिए, अच्छे इंसान बनिए और एक दूसरे की मुसीबत में, बुरे वक्त में काम आइए. टू मेक आउट दिस प्रोवर्ब we have to begin our chapter, that is chapter 4 of Honeydew, class 8, Bipin Chaudhary's Lapse of Memory. It's written by Satyajit Ray. Firstly, we should know about Satyajit Ray. He is the writer of this chapter. Satyajit Ray was an Indian filmmaker, screenwriter, music composer and author. He was the greatest filmmaker of 20th century. He was born 2nd May 1921 and he got many awards like Bharat Ratna, Padam Bhushana and Academy Honorary Awards, etc. He was died on 23rd April 1992. Then, in this chapter, there are many four characters. First, Bipin Chaudhary. First is here, Bipin Chaudhary. Bipin Chaudhary was an old man. He worked in a good firm and due to some circumstances, he felt that his memory had totally lost. कुछ circumstances उसके life में होते हैं, तो उनके उसी के मद्देनजर, उसी के साथ साथ वो ये सोचता है कि उसकी जो memory है वो गुम हो गई है. और इसमें second जो character है, Perumal Bose. Perumal Bose was a stranger for Bipin Chaudhary, but he told many things that belong to Bipin Chaudhary's life. वो बहुत सारी ऐसी बातें बताता है Bipin Chaudhary को जो Bipin Chaudhary की life से जुड़ी हुई हैं. And he also told him that he went to Ranchi in 1958. वो बताता है Bipin Chaudhary को कि आप रांची में गए थे 1958 में, but Bipin Chaudhary इस चीज के लिए मना करते हैं कि नहीं, मैंने ऐसा कभी नहीं किया, मैं कभी भी इस ट्रिप के लिए नहीं गया. और इसी की एंट्री जो स्टोरी के अंदर इसकी एंट्री होती है, उसी के बाद Bipin Chaudhary की लाइफ में डिस्टरबेंस क्रिएट होने लगता है. थर्ड है चुन्नीलाल. ही इज द स्कूलमेट ऑफ Bipin Chaudhary. स्कूलमेट था Bipin Chaudhary का. नाउ ही इज इन अ बैड कंडीशन, बहुत बुरी कंडीशन में जी रहा है वो, और उसकी जो जॉब है वो हट गई है, छूट गई है. तो He often went to Bipin Chaudhary to meet him, but Bipin Chaudhary ignored him. जब वो Bipin Chaudhary के पास जाता है जॉब के लिए, कुछ हेल्प के लिए, तो Bipin Chaudhary उसका दोस्त है, बट वो उसको इग्नोर कर देता है. देन उसी को सबक सिखाने के लिए जो चुन्नीलाल है वो एक ट्रिक खेलता है उसके साथ, एक कोई ट्रिक करता है. फोर्थ है दिनेश मुखर्जी. दिनेश मुखर्जी भी Bipin Chaudhary का दोस्त है, बट ही इंसिस्ट वह इंसिस्टेड करता है, इस चीज पर प्रेशर डालता है कि he was in Ranchi in 1958 with Bipin Chaudhary. वो इस बात का कहता है कि नहीं, रांची में 1958 में मैं भी तुम्हारे साथ था. तो इस तरह से जो आपकी स्टोरी है वो घूमती है, किसके जो टोटल स्टोरी है रिवॉल्व अराउंड द Bipin Chaudhary. Bipin Chaudhary के इर्द गिर्द घूमती है, उसकी मेमोरी के इर्द गिर्द घूमती है. दैट इज आवर टाइटल, Bipin Chaudhary's Lapse of Memory. To know the climax of the story, what is the trick of Chunnilal and what is the suspense and what is the climax of the story, and to know, to understand the new words like these words, and to know how can we use these words in the sentences, you have to read the complete chapter. And I think I should begin it with ebook. Then what's next? Chapter 4, Bipin Chaudhary's Lapse of Memory. Friends, do you have a good memory? Has your memory have played any tricks on you? क्या आपकी एक अच्छी memory है? Memory others. आपकी एक अच्छी memory है? क्या आपकी memory ने कभी आपके साथ कुछ मजाक किया है? Forgetfulness often puts you in a tight spot. Forgetfulness means भूलने की आदत. Often, अक्सर. भूलने की जो आदत होती है अक्सर तुम्हें एक मुश्किल हालात में लाकर खड़ा कर देती है, मुश्किल टाइम आपके लिए लेट कर देती है.
बट फॉरगेटिंग ए पार्ट ऑफ योर लाइफ कम्प्लीटली मे ड्राइव यू क्रेजी. लेकिन जब आप अपनी लाइफ का एक पूरा पार्ट ही पूरी तरह से भूल जाते हो, कोई हिस्सा लाइफ का कोई भी पार्ट कम्प्लीटली भूल जाते हो, तो वो आपको पागल भी बना सकती, क्रेजी भी बना सकती है. इन दिस स्टोरी बिपिन बाबू गोज नियरली क्रेजी बिकॉज ही कांट रिकलेक्ट हिज स्टे एट रांची. इस स्टोरी में भी बिपिन बाबू है जो पागल होने लगते हैं, क्योंकि उन्हें रांची में वो रहे थे इस बात की उन्हें कोई भी याद नहीं आ रही, उन्हें कोई भी बात याद नहीं आ रही कि वो रांची कभी गए भी थे. ही हैज नेवर बीन टू रांची, वो कभी रांची नहीं गए. ही इंसिस्ट, वह इस बात पर प्रेशर डालते हैं, दबाव डालते हैं. दो देर आर मैनी विटनेसेस टू द कॉन्ट्रेरी, दो मीन्स हालांकि, यद्यपि, विटनेस मीन्स प्रूफ, गवाह, टू द कॉन्ट्रेरी, कॉन्ट्रेरी मतलब अपोजिट. हालांकि उनके इस बात के अपोजिशन में, इस बात के विरोध में, इस बात के अपोजिट में बहुत सारे प्रूफ मिलते हैं. वो बिपिन बाबू कहते हैं कि वो कभी रांची नहीं गए, और बाकी जो प्रूफ हैं, जो गवाह हैं, वो इसी बात को साबित करते हैं कि वो गए थे. वट इज द सस्पेंस ऑल अबाउट, इन सब के बारे में सस्पेंस क्या है, स्टोरी में पढ़िए. एवरी मंडे ऑन हिज वे बैक फ्रॉम वर्क, बिपिन चौधरी वुड ड्रॉप इन ए कालीचरण्स इन न्यू मार्केट टू बाय बुक्स. हर मंडे को जब बिपिन बाबू अपने काम से, ऑफिस से वापस रास्ते में आते थे, तो बिपिन चौधरी क्या करते थे कि कालीचरण की शॉप, बुक शॉप थी वो, कालीचरण की बुक शॉप पर, जो कि न्यू मार्केट में थी, न्यू मार्केट में कालीचरण की बुक शॉप पर रुकते थे और बुक खरीदते थे. वहां बुक खरीदने के लिए वो रुकते थे. क्राइम स्टोरीज, घोर स्टोरीज एंड थ्रिलर्स, क्राइम स्टोरी होती थी, घोर स्टोरी होती थी, और थ्रिलर्स में जो सस्पेंस से भरी होती है और जो काफी रोमांचित करती है, हिला देती है अंदर तक. He had to buy at least 5 at a time to last him through the week. वह एक बार में कम से कम, at least 5, कम से कम 5 बुक्स एक साथ ही वो खरीदते थे, और वो पूरे सप्ताह के लिए, ताकि वो पढ़ सके. He lived alone, वह अकेले थे, बिल्कुल अकेले रहते थे. Alone means अकेले. Was not a good mixer, वह एक अच्छे मिक्सर नहीं थे. मिक्सर means लोगों से ज्यादा बातचीत नहीं करते थे, ज्यादा मिक्स नहीं हुआ करते थे लोगों के साथ. Had few friends, उनके बहुत ही कम दोस्त थे. And didn't like spending time in idle chat, और उन्हें क्या पसंद नहीं था कि वो अपना टाइम फालतू की बातों में स्पेंड नहीं करना चाहते थे. Idle chat means unnecessary chatting, फालतू की जो बातें होती है, gossip, उनमें वो अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते थे, उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था ये. Today at Kalichan's, Bipin Babu had the feeling that someone was observing him from close quarters. आज कालीचरण की शॉप पर बिपिन बाबू को ऐसा फील होता है, उनको एक फीलिंग महसूस, फीलिंग होती है कि कोई है जो उन्हें पास के कैबिन से ऑब्जर्व कर रहा है, लगातार देख रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है. ही टर्न राउंड एंड फाउंड हिमसेल्फ लुकिंग एट ए राउंड फेस, वह पीछे मुड़ता है और पाता है कि उसको कोई देख रहा है. कौन देख रहा है? एट ए राउंड फेस, जिसका फेस गोल है, राउंड फेस है उसका. मी मीक मतलब एकदम विनम्र, बहुत ही शांत लुकिंग मैन हु नाउ ब्रोक इनटू अ स्माइल. पीछे कौन खड़ा है? जब वो पीछे मुड़ता है तो देखता है कि एक राउंड फेस और मीक लुकिंग जेंटलमैन है, काफी क्वाइट टाइप आदमी है, काफी शांत एक आदमी खड़ा है जो दिख रहा है, और वो उसको देखकर मुस्कुराता है, मतलब कि वो स्माइल पास करता है, जो स्ट्रेंजर था वो. आई डोंट सपोज यू रिकोगनाइज मी, वह कहता है कि मुझे नहीं लगता कि आपने मुझे पहचाना है. I don't, have we met before? Ask Bipin Babu. Bipin Babu पूछते हैं कि क्या हम कभी पहले मिले हैं? The man looked greatly surprised. जो आदमी है वो एकदम से सरप्राइज हो जाता है. We met every day for a whole week. वो कहता है कि हम तो हर सप्ताह में, सप्ताह के सारे दिन, प्रत्येक दिन हम मिलते थे. I arranged for a car to take you to the Woodrow Falls. मैं तुम्हें अरेंज, अरेंज मैंने तो तुम्हारे लिए अरेंज किया था. किस चीज का अरेंज किया था? वो कहता है कि भाई मैंने तो आपके लिए अरेंज किया था एक कार का, जब आपको हुडरो फॉल के लिए जाना था, तो मैंने ही तो आपके लिए गाड़ी का अरेंज किया था. देन आफ्टर दैट इन 1958 इन रांची, वो बताता है कि 1958 रांची में मैंने आपके लिए ये सब किया था. एंड देन माई नेम इज Perimal Ghose, मेरा नाम Perimal Ghose है. What is the name of the stranger? Perimal Ghose, Perimal Ghose उसका नाम था. Ranchi,
अब बैपिन बाबू एकदम चौंकते हैं, कहते रांची रांची। नाउ बैपिन बाबू रियलाइज दैट इट वॉज नॉट ही बट दिस मैन वॉज हु वॉज मेकिंग ए मिस्टेक। अब बैपिन बाबू के रियलाइज होता है, ये लगता है, उन्हें अनुभव होता है, एहसास होता है शीश का कि वो नहीं है जिसकी वो बात कर रहा है, वो आदमी बात कर रहा है, ये आदमी है, जो ये आदमी है इससे कोई मिस्टेक हो रही है। बैपिन बाबू हैड नेवर बीन टू रांची, बैपिन बाबू तो कभी रांची नहीं गए। ही हैड बीन एट द पॉइंट ऑफ गोइंग सेवरल टाइम्स, उन्होंने कई बार सोचा कि कई बार उनका हुआ वहां जाने का, रांची जाने का, बट नेवर मेड इट, लेकिन वो कभी जा नहीं पाए। ही स्माइल्ड एंड सेड, वो मुस्कुराते हैं और कहते हैं, उन्होंने कहा डू यू नो हु आई एम, क्या आप जानते हो मैं कौन हूँ। द मैन रेज हिज आईब्रो, रेज मीन लिफ्ट, उठाना मतलब, द मेन मैन रेज हिज आईब्रोज, आदमी है जो अपनी आईब्रोज को ऊपर उठाता है, बिट हिज टंग, अपनी टंग को थोड़ा सा मतलब बोलने के लिए थोड़ा सा कट करता है, एंड सेड, और कहता है डू आई नो यू, हु डजंट नो बैपिन चौधरी, डू आई नो यू, क्या मैं आपको जानता हूँ, आपको बैपिन चौधरी को कौन नहीं जानता। बैपिन बाबू नाउ टर्न टुवर्ड्स द बुक सेल्स एंड सेड, बैपिन बाबू अब टर्न टुवर्ड, टुवर्ड मीन्स की तरफ, किसकी तरफ मुड़ जाते हैं, बुक सेल्स जहाँ पे बुक्स रखी हुई थी उनकी तरफ वो घूम जाते हैं, एंड और कहते हैं स्टिल यू आर मेकिंग ए मिस्टेक, अब भी आप मिस्टेक कर रहे हो, वन ऑफन डज, अक्सर मतलब हर कोई ऐसा कर देता है, मिस्टेक हो जाती है। देन I have never been to Ranchi. वो फिर कहते हैं कि मैं कभी रांची नहीं गया। The man now laughed aloud. आदमी अब जोर जोर से हंसता है। What are you saying, Mr. Chaudhary? You had a fall in Hudro and cut your right knee. कहता है कि Mr. Chaudhary आप क्या कह रहे हो? आप हुड्रो में गिर गए थे और आपके जो right knee है, जो घुटना है, right घुटना, उस पर कट लगा था। I brought you आयोडीन, मैं आपके लिए आयोडीन लाया था। आई हैड फिक्स अप मतलब बुक की थी अ कार फॉर यू टू गो टू नेटरहेट द नेक्स्ट डे, और अगले ही दिन मैंने आपके लिए एक कार भी बुक की थी ताकि आप नेटरहेट जा सको, बट यू कुडंट बिकॉज ऑफ द पेन इन द नी, लेकिन आप ऐसा नहीं कर सके क्योंकि आपकी नी में काफी पेन था। कांट यू रिकॉल एनीथिंग, क्या आपको कुछ भी याद नहीं। समवन एल्स यू नो वाज ऑल्सो इन रांची एट दैट टाइम, कोई है, कोई और भी है जो आपको उस टाइम, जो आपको जानता है और रांची में उस टाइम था। मिस्टर दिनेश मुखर्जी, इसका नाम है यहाँ पे मिस्टर दिनेश मुखर्जी हैं, जो आपको बता देंगे कि आप रांची गए थे। यू स्टेड इन बंगलो, आप बंगलो में रहते थे। यू सेड यू डिडंट लाइक होटल फूड, आपने बताया था कि आपको होटल का जो खाना होता है वो पसंद नहीं था। एंड वुड प्रेफर टू हैव योर मील कुक्ड बाई ए बावर्ची, और आपने इतना भी बताया था कि आपको, आप किसको प्रेफर करते हो होटल के खाने की बजाय, आप घर के खाने को, जो कि किसके द्वारा बनाया जाता है, बावर्ची, वहाँ पे जो कुक था वो वहाँ पर बनाता था, उस खाने को आप ज्यादा प्रेफर करते थे। मिस्टर मुखर्जी स्टेड विद हिज सिस्टर, मिस्टर मुखर्जी अपनी बहन के साथ वहाँ रहते थे। यू हैड ए बिग आर्ग्यूमेंट अबाउट द मून लैंडिंग, रिमेम्बर, आपने एक बहुत बड़ा आर्ग्यूमेंट हुआ था आप लोगों के बीच में मून लैंडिंग को लेकर के, कि मून में कौन कौन लैंड कर सकता है, यहाँ से जा सकते हैं, इस तरह कुछ बातें हुई थी, उस पर बहस हुई थी आपकी, आपको याद आया। आई विल टेल यू मोर, अब वो स्ट्रेंजर जो है पेरिमल घोष फिर से कहते हैं, आई विल टेल यू मोर, मैं आपको और भी कुछ बताता हूँ। यू ऑलवेज कैरीड अ बैग विद योर बुक्स इन इट इन ऑन योर साइट सीइंग ट्रिप्स, आप हमेशा ही अपने साथ एक बैग रखते थे जिनमें बुक्स हुआ करती थी, और वो हमेशा आप अपने साथ रखते थे बैग को, जब भी आप साइट सीइंग ट्रिप, जब किसी ट्रिप के लिए, कुछ घूमने फिरने के लिए ट्रिप के लिए आप जाया करते थे कुछ देखने के लिए, तो आप हमेशा ही उस बैग को अपने साथ रखा करते थे। एम आई राइट और नॉट, मैं सही हूँ या गलत। बैपिन बाबू स्पोक क्वाइटली, बैपिन बाबू अब बड़ी क्वाइटली, बहुत धीरे से बोलते हैं। हिज आई स्टिल ऑन द बुक्स, अब भी उनकी आंखें जो है, उनकी नजरें कहाँ पर है, बुक्स पर है, और धीरे से क्या बोलते हैं। विच मंथ इन 58 आर यू टॉकिंग अबाउट, 58 में किस महीने की आप बात कर रहे हो। द मैन सेड अक्टूबर, नो सर सेड बैपिन बाबू, बैपिन बाबू कहते हैं नहीं नहीं, नो सर, आई स्पेंड पूजा इन 58 विद ए फ्रेंड इन कानपुर, 58 में उस टाइम पूजा का टाइम था, पूजा मैं मतलब अपने कानपुर में अपने एक दोस्त के यहाँ पर पूजा करने के लिए 58 में गया था। यू आर मेकिंग ए मिस्टेक, गुड डे, वो कहते हैं कि आपसे फिर से मिस्टेक हो रही है,
और गुड डे, आपका दिन शुभ रहे. बट द मैन डिडंट गो, नॉट डिड ही स्टॉप टॉकिंग. लेकिन जो आदमी है वो नहीं जाता है और ना ही वो अपनी बातें बंद करता है, वो बोलता रहता है. वेट स्ट्रेंज, वन इवनिंग आई हैड टी विद यू इन ए वेरेंडा ऑफ योर बंगलो. वो बताते हैं बहुत अजीब बात है, एक शाम मैंने आपके साथ आपके बंगलो में वरांदा में बैठकर चाय पी थी. आपके साथ यू स्पोक अबाउट योर फैमिली, आपने अपने फैमिली के बारे में भी बताया था. यू सैड यू हैड नो चिल्ड्रन, आपने बताया था कि आपके बच्चे नहीं है. एंड दैट यू हैड लॉस्ट योर वाइफ 10 years ago, और 10 साल पहले आपकी वाइफ आप खो चुके थे. मीन्स आपकी वाइफ 10 साल पहले मर चुकी थी. योर ओनली ब्रदर हैड डाइड इनसेम, और आपका जो एकमात्र भाई था, अकेला इकलौता जो भाई था, ओनली ब्रदर मतलब एक ही भाई, जो आपका एक भाई था वो भी इनसेन पागल, इनसेन मीन्स पागल, जो पागल था पागलपन की वजह से जो वो मर गया था. विच इज व्हाई यू डिडंट वांट टू विजिट द मेंटल हॉस्पिटल इन रांची, इसी वजह से आप कभी भी रांची का जो मेंटल हॉस्पिटल है उसमें जाना पसंद नहीं किया करते थे, कभी भी वहां जाना नहीं चाहते थे. When Bipin Babu had paid for the books and was leaving the shop, the man was still looking at him in utter disbelief. जब Bipin Babu books के पैसे चुका देते हैं and was leaving the shop, और shop मतलब वो छोड़ रहे हैं, वहां से निकल रहे हैं. The man was still looking, तब भी वो आदमी Bipin Babu को लगातार देखे जा रहा है और उसे मतलब विश्वास नहीं होता. पूरे सरप्राइज के साथ वह अटर मतलब कंप्लीट सरप्राइज के साथ वह उसे देखता ही रहता है. इट्स योर फर्स्ट कॉम्प्रिहेंशन कंप्लीट. एंड सेकंड, Bipin Babu कार वाज सेफली पार्क इन वेटरन स्ट्रीट बाय द लाइट हाउस सिनेमा. अब जब वो दुकान से शॉप से बाहर निकल जाते हैं तो Bipin Babu की जो कार है वो सेफ बहुत ही सेफली तरीके से पार्क हुई है. कहाँ पर पार्क है, कहाँ पर खड़ी है वो, वेटरन स्ट्रीट जो लाइट हाउस सिनेमा के पास में वेटरन स्ट्रीट है उसमें वो खड़ी है उसकी कार बहुत ही सेफली तरीके से. ही टोल्ड द ड्राइवर एज ही गॉट इनटू द कार, वह ड्राइवर को कहता है जो ही वो अंदर कार में बैठता है तो बोलता है जस्ट ड्राइव बाय द गंगा, विल यू सीताराम, सीताराम जरा गंगा की तरफ ले चलो, चलोगे. ड्राइविंग अप द स्टैंड रोड, और स्टैंड रोड की तरफ ड्राइव करते हैं. Bipin Babu रिग्रेट हैविंग पेड सो मच अटेंशन टू द इंट्रूडर. ड्राइविंग अप द स्टैंड रोड, जब वो स्टैंड रोड पे मतलब जाते हैं ड्राइविंग करते हुए गाड़ी में, Bipin Babu रिग्रेट, Bipin Babu को प्रायश्चित होता है, पछतावा होता है, हैविंग पेड सो मच कि उन्होंने इतना ज्यादा अटेंशन क्यों किया उस इंट्रूडर की तरफ. इंट्रूडर होता है बेटा दैट पर्सन हु कम्स विदाउट परमिशन विद अस, जो बिना मतलब कि बीच में आता है और डिस्टर्ब ज्यादा करता है. Bipin Babu को ये बहुत ज्यादा रिग्रेट मीन्स प्रायश्चित होना, रिपेंट तो उसको बहुत ज्यादा पछतावा होता है कि उसने इतना ज्यादा ध्यान उस इंट्रोड्यूटर की बातों की तरफ क्यों दिया. He had never been to Ranchi. वह कभी रांची नहीं गए. No question about it. इसके बारे में कोई प्रश्न ही नहीं है. It was inconceivable that he should forget such an incident which took place only 6 or 7 years ago. और फिर वह कहता है कि it was inconceivable. इनकंसीवेबल होता है जिस बात को माना ना जा सके, जिस बात को स्वीकार नहीं किया जा सके. तो कहता है कि ये बात तो मानने लायक भी नहीं है कि वह उसे ये बात भूल जानी चाहिए कि वह जो कि 6 और 7 साल पहले की बातें हैं वो कैसे भूल सकता है. ये बात तो बिल्कुल ही इनकंसीवेबल है, बिल्कुल अमान्य है, जिसको वो स्वीकार नहीं कर सकता. ही हैड एन एक्सीलेंट मेमोरी, उसकी एक अच्छी मेमोरी है. अनलेस Bipin Babu हैड रील्ड, फिर भी जो Bipin Babu है उसका दिमाग कहीं चकरा जाता है, एकदम से घूम जाता है, कंफ्यूज हो रहा है वो. आफ्टर दैट वाज़ ही लॉसिंग हिज माइंड, क्या वह उसका दिमाग खराब हो रहा है, वो अपने आप से बातें कर रहा है, क्या उसका दिमाग खराब हो रहा है. बट हाउ कुड दैट बी, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है. ही वॉज वर्किंग डेली इन हिज ऑफिस, वह डेली अपने ऑफिस में काम कर रहा है. इट वॉज ए बिग फर्म, ये बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बिग फर्म है.
एंड ही वॉज डूइंग ए रिस्पॉन्सिबल जॉब, और वो एक रिस्पॉन्सिबल जॉब, एक जिम्मेदारी की जो वो कर रहा है. He wasn't aware of anything ever going seriously wrong. उसका कभी वह कभी इस बात की तरफ अवेयर ही नहीं हुआ इस तरह की चीजों की कि उसके साथ कुछ गलत हो रहा है, कुछ सीरियसली रॉन्ग हो रहा है. ओनली टूडे ही स्पोक फॉर हाफ एन आवर एट एन इम्पोर्टेंट मीटिंग. मीन्स वो इतना सीरियसली जॉब करता है, जॉब अच्छे से कर रहा है, उसे कभी लगा ही नहीं कि उसके साथ कुछ गलत भी हो रहा है, कि वो कुछ चीजों को भूल रहा है, ऐसा कभी उसे महसूस ही नहीं हुआ. ओनली टूडे, आज ही की तो बात है, ही स्पोक फॉर हाफ एन आवर एट एन इम्पोर्टेंट मीटिंग. उसने लगभग आधे घंटे तक किसी इम्पोर्टेंट मीटिंग पर मतलब की बात बोला था, कोई स्पीच दी थी. एंड येट, और फिर भी द मैन न्यू ए ग्रेट डील अबाउट हिम. फिर भी जो वो आदमी है वो उसके बारे में बहुत कुछ जानता है. हाउ, कैसे? ही एवन सीम टू नो सम इंटीमेट डिटेल्स. और वह इतना ही नहीं बल्कि उसकी कुछ इंटीमेट मीन्स पर्सनल, उसकी पर्सनल डिटेल के बारे में भी जानता है. द बैग और बुक्स, जो बुक्स का थैला है, बैग है, उसके बारे में, वाइफ्स डेथ, वाइफ की डेथ हो गई, उसके बारे में भी जानता है. ब्रदर्स इनसेनिटी, ब्रदर का जो पागलपन है, उसके बारे में भी जानता है. द ओनली मिस्टेक वाज अबाउट हिज हैविंग गॉन टू रांची. सिर्फ वो एक ही मिस्टेक कर रहा है कि वो कह रहा है कि वह रांची गया था, यही उससे मिस्टेक हो रही है, बाकी उसकी सारी बातें सही है. नॉट ए मिस्टेक, ये एक मिस्टेक नहीं है. ए डेलिबरेट लाई, डेलिबरेट होता है जानबूझकर, ये एक जानबूझकर झूठ बोला जा रहा है. इन 58 ड्यूरिंग द पूजाज ही वॉज इन कानपुर एट हिज फ्रेंड हरिदास बागची प्लेस. 58 में तो पूजा के दौरान वह हरिदास, अपने दोस्त हरिदास बागची के घर पर था कानपुर में. ऑल बैपिन बाबू हैड टू डू वॉज राइट टू. इन सब के बारे में बैपिन बाबू को उसे लिखना चाहिए, मीन्स लेटर वेटर लिखना चाहिए, किससे? हरिदास से पूछना चाहिए. नो, देर वॉज नो वे ऑफ राइटिंग टू हरिदास. फिर वह अपने आप से सोचता है कि नहीं, ऐसा तो कोई रास्ता ही नहीं कि हरिदास को लिख सके. बैपिन बाबू सडनली रिमेम्बर्ड दैट हरिदास हैड लेफ्ट विद हिज वाइफ फॉर जापान सम वीक्स एगो. बैपिन बाबू को अचानक से याद आता है कि हरिदास हैड लेफ्ट विद हिज वाइफ, कि हरिदास तो यहाँ से जापान के लिए चला गया है अपनी वाइफ को के साथ, यहाँ से चला गया है कुछ सप्ताह पहले ही. एंड ही डिडंट हैव हिज एड्रेस, और भाई उसके पास तो उसका एड्रेस भी नहीं है. बट वेयर वॉज द नीड फॉर प्रूफ. फिर वो अपने आप से बातें करता है कि लेकिन किसी प्रूफ की क्या जरूरत है, कहाँ जरूरत पड़ रही है. ही हिमसेल्फ वॉज फुली अवेयर दैट ही हैडंट बीन टू रांची, एंड दैट वॉज दैट ही हिमसेल्फ वॉज फुली. वह अपने आप से बिल्कुल अवेयर था, बिल्कुल सचेत था इस बारे में कि वह कभी रांची नहीं गया, वह 100% श्योर था. एंड दैट वॉज दैट, एंड दैट वॉज दैट मीन्स, और ये बात टोटली कम्प्लीट है, बस ओवर हो गया, अब इस बात को यहीं पे खत्म करना चाहिए. द रिवर ब्रीज वॉज ब्रेसिंग. अब जो ठंडी हवा है रिवर से, किनारों से जो हवा आ रही है वो उससे दिलासा दे रही है, उसको ठंडक दे रही है. किसको? जब गाड़ी में बैठा है बैपिन, उसको. एंड येट ए स्लाइट डिसकम्फर्ट लिंगर्ड इन बैपिन बाबूज माइंड. फिर भी एक हलचल उसके माइंड में, बैपिन बाबू के माइंड में चल रही है. लिंगर्ड मीन्स टू स्टे समथिंग और समवेयर फॉर ए लॉन्ग टाइम देन अनयूजल टाइम. मीन्स साधारण जो होती है, नॉर्मल जो चीजें होती है, उनसे भी ज्यादा कोई टाइम के लिए कोई चीज ठहर जाती है हमारे पास, तो उनको हम लिंगर कहते हैं, कि उसके माइंड में वो चीजें बार बार घूम रही है, जबकि जो रिवर ब्रिज है उसको ब्रेसिंग दे रही है, स्टिम्युलेटिंग कर रही है, उसको दिलासा दे रही है, उसको ठंडक प्रदान कर रही है, लेकिन उसके माइंड में वो सब हलचल हो रही है. अराउंड हेस्टिंग, जल्दबाजी करते हुए, बैपिन बाबू डिसाइडेड टू रोल अप हिज ट्राउजर्स. बैपिन बाबू ने डिसाइड किया कि वो जल्दी से अपने ट्राउजर को, जो उसने पहना हुआ है ट्राउजर, उसको रोल अप करता है. एंड टेक ए लुक एट हिज राइट नी, और एक टेक ए लुक एट हिज राइट नी, और अपने जो राइट नी है उसको देखता है. देर वॉज द मार्क ऑफ एन ओल्ड इंच लॉन्ग, एन ओल्ड इंच लॉन्ग कट. उसके ऊपर जो नी है वहां पर एक कट लगा हुआ है, पुराना, काफी पुराना, और एक इंच लंबा कोई कट है. इट वॉज इम्पॉसिबल टू टेल व्हेन द इंजरी हैड ऑक्यूर्ड. एक्यूर्ड मतलब हुई थी, कब हुई थी. यह बताना मुश्किल है कि ये जो इंजरी है ये कब हुई थी. हैड ही नेवर हैड ए फॉल एज ए बॉय एंड कट हिज नी. हैड ही नेवर, क्या ये उसको कभी बच्चा था जब वो छोटा था तब गिर गया होगा, एंड कट हिज नी, उसका घुटना
घुटने पे चोट लगी होगी. ही ट्राई टू रिकॉल सच एन इंसिडेंट, उसने बहुत कोशिश की इस तरह के इंसिडेंट को याद करने की, बट कुडंट, लेकिन वह कुछ भी याद नहीं कर सका. आफ्टर दैट ही देन बिपिन बाबू सडनली थॉट ऑफ दिनेश मुखर्जी, अचानक से बिपिन बाबू को देन बिपिन बाबू सडनली थॉट ऑफ दिनेश मुखर्जी, तभी अचानक से बिपिन बाबू को किसके बारे में सोचता है वो अचानक से, दिनेश मुखर्जी के बारे में. द मैन हैड सेड दैट दिनेश वाज इन रांची एट द सेम टाइम, क्योंकि जब वो आदमी मिला था ना शॉप पर, उसने बताया था कि दिनेश जो है रांची में उस टाइम उसके साथ ही था. द बेस्ट थिंग श्योरली वुड बी टू आस्क हिम, और सबसे अच्छी चीज ये थी कि द बेस्ट थिंग श्योरली वुड बी टू आस्क हिम, कि सबसे अच्छी बात ये है कि वह उसे जाकर वहां से पूछ ले. ही लिव्ड क्वाइट नियर, वह बिल्कुल ही पास में रहता है. इन बैनी नंदन स्ट्रीट, कहाँ पर रहता है वो, बैनी नंदन स्ट्रीट में. कौन, किसके बारे में बात हो रही है यहाँ पर, दिनेश मुखर्जी के बारे में. बट अबाउट गोइंग राइट नाउ, अभी जाकर पूछना सही रहेगा, वो अपने आप से बोलते हैं कि अभी जाकर पूछना सही रहेगा. बट देन इफ वी हैड रियली नेवर बीन टू रांची, लेकिन अगर वह कभी रांची गया ही ना हो तो भाई वो अपने आप से बातें करता है कि वे पास में ही है, चलो मैं पूछ लेता हूँ दिनेश मुखर्जी से जाकर के, लेकिन इस टाइम जाकर उसे पूछना सही रहेगा. बट देन इफ यू हैड रियली नेवर बीन टू रांची, लेकिन अगर वह कभी रांची गया ही नहीं होगा, बट वुड दिनेश थिंक इफ बिपिन बाबू आस्क फॉर ए कन्फर्मेशन, तो जो दिनेश है वो उसके बारे में क्या सोचेगा कि वह कन्फर्मेशन के लिए उसे पूछ रहा है. ही वुड प्रोबेबली कंक्लूड बिपिन बाबू वाज गोइंग नट्स, प्रोबेबली मीन्स शायद परहैप्स, और कंक्लूड मतलब वो इस चीज का अंदेशा लगा लेगा, निष्कर्ष निकाल लेगा. वाज गोइंग नट्स, गोइंग नट्स मीन्स क्रेजी होना, पागल होना, कि वह शायद इस बात का अंदाजा लगा ले कि वह उसे ऐसा महसूस हो, या वो इस बात को कैलकुलेट कर दे कि बिपिन बाबू पागल हो रहा है, पागल. नाउ इट वुड बी रिडिकुलस टू आस्क हिम, तो कहते हैं कि नहीं ये तो गलत होगा उससे पूछना, ये नॉनसेंस बातें हैं, उससे सब पूछना बेकार की बातें हैं. एंड ही न्यू हाउ रुदलेस दिनेश सरकज्म कुड बी, एंड और वो अच्छे से जानता था कि दिनेश के जो सर के जो ताना देता है वो, मतलब जो बातें करता है, जो भी वो बात करता है वो कितने निर्दयी तरीके से करता है, कितनी कठोरता से वो बात करता है. तो इस बात को लेकर के वो यहाँ पर उसे भी कैंसिल कर देता है कि नहीं, वह उसे जाके नहीं पूछेगा. आफ्टर दैट सिपिंग ए कोल्ड ड्रिंक इन हिज एयर कंडीशन लिविंग रूम, वह यहाँ पर क्या पी रहा है, कोल्ड ड्रिंक की सिप लेते हुए एयर कंडीशन एसी वाले रूम में, लिविंग रूम में बैठा है, और वह वहां पर जाकर अपने घर पहुंच गया है और वहां पे कोल्ड ड्रिंक पीता है. एंड देन बिपिन बाबू फेल्ट एट इज अगेन, बिपिन बाबू अब दोबारा से उन्हें अच्छा महसूस होता है बिपिन बाबू को, क्योंकि वो कोल्ड ड्रिंक वगैरह ले रहे हैं तब उन्हें अच्छा फील होता है. सच ए न्यूसेंस जस्ट बिकॉज दे हैव नथिंग एल्स टू डू, सच ए न्यूसेंस मीन्स कितनी मूर्खता है, बेहुदा बातें हैं. जस्ट बिकॉज दे हैव नथिंग एल्स टू डू दे गो अबाउट गेटिंग इन टू अदर पीपल्स हेयर, वो बस उसे आदमी के बारे में सोचता है कि कितनी बेहुदा बातें हैं. जस्ट बिकॉज, सिर्फ इसलिए कि उनके पास ऐसे आदमियों के पास कुछ काम करने के लिए नहीं होता, तो इसलिए वो गेटिंग इन टू अदर पीपल्स हेयर का मतलब होता है दूसरों के काम में इंटरप्ट करना, इंटरप्ट करके उनको परेशान करना, कि जिन लोगों के पास कितनी बेहुदा बात है, न्यूसेंस है, कितनी बेहुदा बात है, कि जिन लोगों के पास कुछ भी करने को नहीं होता वो दूसरों के कामों में इंटरप्ट करके उनको परेशान करना पसंद करते हैं. आफ्टर डिनर स्नगलिंग इन बेड विद वन ऑफ द न्यू थ्रिलर्स, डिनर के बाद स्नगलिंग इन स्टे मतलब कि ठहरना बेड पे, जब अपने बिस्तर में जाता है सोने के लिए, विद वन ऑफ द न्यू थ्रिलर्स, अब एक नया अनुभव हो रहा है उसे, क्यों एसी वाले रूम में थकान नहीं है, पूरे दिन की थकान थी, उसके बाद वो बेड पे जाता है तो वो सो जाता है. बिपिन बाबू फॉरगेट ऑल अबाउट द मैन इन न्यू मार्केट, और अब बिपिन बाबू सब कुछ उसके बारे में भूल जाते हैं, किसके बारे में, जो आदमी उन्हें न्यू मार्केट में मिला था. नेक्स्ट डे इन द नेक्स्ट डे इन द ऑफिस बिपिन बाबू नोटिस दैट विद एवरी पासिंग
आवर अगले दिन ही ऑफिस में बैपिन बाबू नोटिस करते हैं कि विद एवरी हर घंटे गुजरने के बाद भाई अगले दिन वो ऑफिस पहुंच जाते हैं और बैपिन बाबू ये नोटिस करते हैं कि हर घंटे के जैसे जैसे वक्त बीत रहा है एक एक घंटे के बाद द प्रीवियस डे एनकाउंटर वाज ऑक्यूपाइंग मोर एंड मोर ऑफ हिज माइंड कि पिछले दिन जो भी एनकाउंटर हुआ था जो आदमी उनसे आकर मिला था उसने जो बातें कही थी वो उसके माइंड में ऑक्यूपाइंग मतलब उसके माइंड में घर कर रही है उसके माइंड में घुसे जा रही है वो बातें जो पिछले दिन वो बात हुई थी उसके माइंड से नहीं जा रही है जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है उसको बातें और ज्यादा याद आती जा रही है ऑफिस के अंदर इफ द मैन न्यू सो मच अबाउट बैपिन बाबू अगर वो आदमी बैपिन बाबू के बारे में इतना कुछ जानता है हाउ कुड ही मेक सच ए मिस्टेक अबाउट द रांची ट्रिप फिर वह रांची ट्रिप के बारे में ये मिस्टेक कैसे कर सकता है जस्ट बिफोर लंच बैपिन बाबू डिसाइडेड टू रिंग अप दिनेश मुखर्जी लंच से थोड़ी देर पहले ही बैपिन बाबू ने डिसाइड किया कि लंच से थोड़ी देर पहले वो दिनेश मुखर्जी को कॉल करेंगे इट वॉज बेटर टू सेटल द क्वेश्चन ओवर द फोन फिर वो सोचता है अपने आप से ही बात करता है कि क्या ये सही रहेगा कि इट वॉज बेटर टू सेटल द क्वेश्चन ओवर द फोन कि ये इस क्वेश्चन का आंसर वो अच्छा रहेगा कि वो फोन पर ही पूछ ले एटलीस्ट द एम्ब्रेसमेंट ऑन हिज फेस वुडंट शो कम से कम जो बैपिन बाबू के फेस पर जो एम्ब्रेसमेंट है जो शर्मिंदगी है वो कम से कम उसे फोन पर दिखाई नहीं देगी उसके वो घर नहीं गया दिनेश मुखर्जी या उनके हम उसने यही सोचा कि बस सीधा ही मैं उसे ऐसे ही फोन पर बात कर लेता हूँ ताकि मेरे फेस पे जो हाव भाव है या जो एम्ब्रेसमेंट फील हो रहा है उसे वो दिखाई दे रहा है तो उस दिनेश मुखर्जी को दिखाई ना दे और वो किसी भी प्रकार के सेक्रेट उसके प्रति ना करें उसके लिए कोई भी ऐसे हंसी मजाक वाली बात ना करें 235616 बैपिन बाबू डायल द नंबर बैपिन बाबू ने डायल कर दिया नंबर हेलो इज दैट दिनेश दिस इज बैपिन हियर वो पूछता है दिनेश है क्या मैं भाई बैपिन हूँ Well, what is the news? वो पूछता है, हाँ, वो क्या न्यूज़ है? I just wanted to find out if you recalled an incident which took place in 58. वो कहता है बैपिन बाबू कि मैं तो सिर्फ यही जानना चाहता हूँ कि क्या आपको कुछ याद है 58 में कुछ इंसिडेंट हुआ हो वो कुछ याद है आपको अपने बारे में देन उसके बाद वो उससे बस यही क्वेश्चन करता है कि आपको कुछ याद हो तो बताओ एकदम से बता नहीं पा रहा है ना 58 व्हाट इंसिडेंट कि भाई 58 के किस इंसिडेंट के बारे में वर यू इन कोलकाता राइट थ्रू दैट ईयर दैट इज द फर्स्ट थिंग आई हैव गॉट टू नो क्या आप उस साल क्या आप कोलकाता में थे दैट इज द फर्स्ट थिंग आई हैव गॉट टू नो यही पहली चीज है जो मैं जानना चाहता हूँ वेट जस्ट अ मिनट 58 जस्ट लेट मी चेक इन माई डायरी वेट जस्ट ए मिनट कहता है कि एक मिनट वेट करो फिर सोचता है 58 कहता है मुझे अपनी डायरी एक बार चेक करने दो फॉर ए मिनट देयर वाज ए साइलेंस एक मिनट के लिए चुप्पी रही एकदम शांत बैपिन बाबू कुड फील दैट हिज हार्ट बीट हैड गॉन अप बैपिन बाबू को ऐसा लग रहा था जैसे उसकी हार्ट बीट है जो वो चली जाएंगी बहुत तेज तेज होने लगा ही वाज स्वीटिंग अ लिटिल वह अपने मतलब पसीनों से स्वीटिंग मतलब कि पसीनों से पूरी तरह से भीग गया हेलो यस आई हैव गॉट इट आई हैव बीन आउट ट्वाइस वो कहता हाँ मुझे वो बताता है दिनेश मुखर्जी कि हाँ मुझे याद आया कि भाई मैं गया था वहां पर आई वुड बीन आउट ट्वाइस दो बार मैं वहां पर गया था वेयर वंस इन फेब्रुअरी नियर बाय टू कृष्ण नगर टू ए नेफ्यू वेडिंग And then, but you would know about this one. Once in February, कहता है कि मैं फरवरी में गया था और लगभग जब कृष्णनगर है वहां पर नाची में और जो मेरे नेफ्यू की शादी में मैं गया था And then, और उसके बाद but you would know about this one. फिर पूछता है कि लेकिन तुम्हें तो पता होगा ना इस दूसरी के बारे में तो The trip to Ranchi, दूसरी ट्रिप रांची में जो थी You were there too, तुम भी तो वहां थे That is all. But what is all this silly thing about? वो कहते हैं ये सब तो तुम्हें भी पता होगा but what is the all this silly thing? Silly thing word बेटा means
इन्वेस्टिगेशन करना, किसी चीज की जांच पड़ताल करना। वो कहते लेकिन तुम इन सब के बारे में जांच पड़ताल क्यों कर रहे हो, ये इसमें दिनेश मुखर्जी पूछता है। नो आई जस्ट वांटेड टू एनीवे थैंक्स, वो कहते नहीं मैं बस जानना चाहता था। ओके थैंक्स। बिपिन बाबू स्लैम्ड द रिसीवर डाउन। बिपिन बाबू रिसीवर जो था, फोन का रिसीवर जो होता है, मोबाइल नहीं रिसीवर जो होता है, उसको वो स्लैम कर देता है, नीचे डाल देता है। And gripped his head with his hands. Grip मतलब कि फिंगर को ऐसे ग्रिप कर लेना और अपने हेड को उसमें हैंड्स में डाल लेना, हाथ को, हाथों से अपने हेड को पकड़ के बैठ जाता है। He felt his head swimming. अब उसे लगता है कि उसका जो सर है वो स्विमिंग हो रहा है। स्विमिंग मीन्स तैरना नहीं, स्विमिंग मीन्स चकरा रहा है उसका, ऐसा उसे महसूस हो रहा था कि उसका सर चकराने लगा है। Seem to spread over his body, और उसकी पूरी बॉडी में एक ठंडी सेरन होने लगी, मतलब पूरा शरीर उसका ठंडा पड़ने लगा। There were sandwiches in his tiffin box. Tiffin box में वो लेकर गया था sandwich, but he didn't eat them. लेकिन उसने नहीं खाया। He had lost his appetite. Appetite मतलब भूख। Lost his appetite, उसकी भूख मर गई। He had lost his, उसने अपनी भूख को, मतलब भूख उसकी खत्म।